मोटरसाइकिल की इंजन में से आवाज़ आए तो आप इंजन खोले बगैर उसकी आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं। तो किस तरह कर सकते हैं ख़त्म, पहले आप आवाज़ सुन लें किस तरह है। अभी मैंने बनाया नहीं है, तो बनाने के बाद भी फिर आवाज़ सुनाऊँगा। ये देखें, ये देखें इंजन में से काफ़ी सारी आवाज़ें आ रही हैं, जो कि आपने सिर्फ कम खर्चे में अपनी बाइक को बनाना है। वो भी मैं आपको बताऊंगा कितना खर्चा आएगा ये चीज़ बनाने में। तो आवाज़ सुनने पहले देखिए कितनी सारी इंजन में से आवाज़ आ रही है। तो मैं आपको मैंने खोलता हूँ, मैंने कवर खोल के आपको दिखाता हूँ कौन सी ऐसी चीज़ होती है जिस वजह से इंजन आवाज़ करता है और बग़ैर इंजन खोले बगैर आप इसको फिट कर सकते हैं। जो इंजन की सारी आवाज़ें आ रही थी दोस्तों, वो ये 3 चीज़ें हैं। 2 रूलर हो गए, एक टाइमिंग चैन होगी। अगर फुल डिटेल से वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उस वीडियो को आप देख के खोल सकते हैं कहाँ पे टूल किस तरीके से लगना है, किस तरह खोलना है, किस तरह इसको फिटिंग करनी है। ठीक है, आज की मैं वीडियो में सिर्फ आपको ये बताना है, अगर न्यू मॉडल है आप 22, 23, 21 जो भी 70 आवाज़ करते हैं, सब की बाप का आवाज़ यही टाइमिंग चैन रूलर होता है। उसके बाद थोड़ा सा कोई और आवाज़ करते हैं। पहले भी मैंने आपको वीडियो में आवाज़ सुनाई थी किस तरीके से आवाज़ कर दी। अब दोस्तों मैं इसको फिटिंग कर रहा हूँ। फिटिंग करने के बाद आपको आवाज़ सुनाता हूँ। आपको मैंने बताया था इंजन नहीं खोलना। ये देखें सिर्फ एक प्लेट खुली है, जिस तरह बता सील वगैरह डालता है, या गोल प्लेट खुली है, और इसमें इंजन पूरा खुला नहीं है। अगर इंजन खुला होता तो हेड खोलता, सिलेंडर खोलता, या मतलब इसके दूसरा पार्ट साइड खोलता, उसको बोलते हैं इंजन खोलना। इसको इंजन खोलना नहीं बोलते, क्योंकि यहाँ पे सील वगैरह डलती रहती है। न्यू मोटरसाइकिल हो या पुराना मोटरसाइकिल हो, कभी कभी न्यू भी आ जाए, जिस वजह से हमें सील वगैरह डालना पड़ती है, ये साइड खोलनी पड़ती है। ठीक है, तो आप ये ना समझ रहे, भाई ने बताया कि ये इंजन नहीं खोलना, ये तो इंजन खोल बैठा है, इंजन इसको नहीं कहते खोलना। ठीक है, तो फिट करने के बाद आपको सीधा आवाज़ सुनाता हूँ तो किस तरीके से आवाज़ है। अच्छा दोस्तों, आपको बताता चलूँ किस नंबर की यहाँ पे टाइमिंग चैन लगेगी। जो भी कंपनी की आप यूज़ करें, कोरोनोलिफॉन कंपनी की, ये देखें 82 नंबर की आपने टाइमिंग चैन लेनी है। और इसके साथ रूलर लाजमी लगाएं। अगर रूलर नहीं लगाएंगे, अगर आप समझ रहे हो ना यार ये तो रूलर हमारे दोस्त पड़े हुए टाइमिंग चैन देते हैं, आवाज़ नहीं करेगी, नहीं फ़िलहाल नहीं करेगी, 1 माह के बाद फिर आवाज़ करेगी। इसलिए कह रहा हूँ आप जब भी डालें टाइमिंग चैन रूलर सर पूरा सेट न्यू डालें। तो फिट करने के बाद आप आवाज़ सुने इंजन की किस तरीके से है। जो पहले खिड़ की आवाज़ आ रही थी, वो अब हमेशा के लिए ख़त्म हो चुकी है। जब भी आपके पास न्यू बाइक हो या पुरानी बाइक हो, थोड़ी सी अगर इस तरीके से आवाज़ करी हो, सिर्फ आपने इतना सा काम करना है, सिर्फ 350 रुपये लगेंगे आपके टाइमिंग चैन रूलर के, तो ये आवाज़ हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरी आज की वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पर आए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब कर दें, प्यारा सा कमेंट भी कर दें। मिलते हैं फिर न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।